अजीब तमाशा है। बाहर जाना नहीं देते मुझे, घर में पोटी करो तो कहते हैं स्मेल आ रही है। खुद तो जैसे गुलाब की पत्तियां फेंकते हो। जिंदगी अजाब बनाई हुई है इन्होंने मेरी। ये मुझे खाना ना देता मालिक, तो अब तक ये ऊपर पहुंच चुका होता। सिर्फ मैं इसके खाने की वजह से इसका लिहाज कर रहा हूँ। कोई आ जाओ यार, मुझे इधर से आकर ले जाओ।